इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू जिसको का साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड करें और कैसे सेट करें। तो ज़्यादा देर न करते हुए करते हैं अपने वीडियो को स्टार्ट। Camera. Vocalizer, page 11 of page 11 ally, clean up, G2O plus, चलते हैं। G2O plus, यहाँ आने के बाद दोनों जगह से होता है साउंड इफेक्ट डाउनलोड, ज़्यादा इजली है। general setting, TTS, ये जाएंगे यहाँ जाएंगे few settings, feedback, sound feedback check, साउंड इफेक्ट चेक है, sound scheme volume 100, वॉल्यूम बढ़ा सकते हो। sound scheme dragon fight sound theme by Rito Adipa, ड्रैगन साउंड है, applications where sound scheme settings dragon fight अच्छा sound scheme manager, साउंड के मैनेजर download more sound themes, देखिए sound scheme manager, download more sound themes, डाउनलोड मार सकते हैं। ओके करेंगे इसमें sound scheme, और Sol_156 asterisk देखिए डाउनलोड कर सकते हो। Andra_alwiganting.spk, Andra_aprilia.spk, डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पर ले आएगा फीडबैक सेटिंग में। उसके बाद यहाँ पर sound scheme manager, साउंड स्कीम मिलेगा, sound scheme settings dragon fight sound theme by Rito लेफ्ट साइड Adipa, स्वाइप करना है, लेफ्ट साइड। उसके बाद applications where additional और ये sound scheme dragon fight sound theme by Rito Adipa, ना बोलेगा, क्लिक करना है। sound scheme dragon fight fantastic sounds by Boomy Uncheck, फैंटास्टिक इस पर क्लिक करेंगे। feedback settings, देखिए application sound download more sound themes, home but देख रहे हैं आप लोग इसे कर सकते हो। तो इस तरह से ये वीडियो सबको पसंद आएगा। वीडियो को लाइक करें और तो वीडियो को लाइक करें एंड